मैं मिसेज अरोड़ा आज आपको बताऊंगी सूखी खांसी का अचूक उपाय। दवाई को हर एक इंसान ले सकता है, चाहे वो बूढ़ा है, चाहे छोटा है, बच्चा है या जवान है। इसके लिए मैंने दो आसान सी चीजें जो हर एक के घर में मिल जाती है, सूखा धनिया और शहद। सबसे पहले हम धनिया को मोटा मोटा मिक्सी में पीस लेंगे। ध्यान रहे कि इसको बारीक नहीं पीसना। देखो इस तरह से मोटा मोटा मैंने पीस लिया है। धनिया को इस तरह से फटक कर मगज अलग कर लेंगे। इसको फटकना बड़ा ही आसान है, जैसे चावलों को साफ करते हैं। अब देखो हमारे मगज अलग हो गए हैं और छिलके अलग हो गए हैं। इसे तवे पे भून लेंगे। हमारा गर्म हो गया है। अब इसको हम ज्यादा नहीं भूनेंगे, 1 मिनट के लिए भूनेंगे। अब हम 1 चम्मच शहद लेंगे। अब 1 चम्मच धनिया लेंगे भुना हुआ और शहद में मिला देंगे। अगर बड़ा आदमी है तो उसको 1 चम्मच और छोटा बच्चा है तो उसको आधी चम्मच खिलानी है। इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। आपको मेरा घरेलू नुस्खा पसंद आया तो उसको शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें।